को शॉपिंग कराया नहीं होगा, कराया था। गाड़ी बाड़ी दिलवाया नहीं होगा। लगता है तू सेल्फिश बड़ा, जानी से भी ज्यादा उस जालिम को लोभ किया था। ये न पूछो कि कहाँ कहाँ कब किया था। किस बात का बुरा लगा गंगा घाट वाली को? पिज्जा के जगह पे मड़ुआ के रोटी खिया दिया, इसीलिए गबड़ा गया। जब भी पटना वाली ने मुझे छोड़ा